ये लुक देख के थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है ना शर्मिला को। तो एक्चुअली दिस लाइन मीन्स माचिस। माय गॉड। हाय गाइस, वेलकम बैक टू समाचार न्यू ब्लॉग के साथ फिर से आपके सामने मैं हाजिर हूँ। तो क्या ये लुक देख के थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है ना शर्मिला को। तो एक्चुअली ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, मोस्ट रिक्वेस्टेड, कि आप नोज रिंग, ब्राइडल नोज रिंग पहन के आप नोज स्नेजिंग कीजिए। ये है दिस लाइन मीन्स माचिस बॉक्स, माचिस के साथ ये नोज रिंग करना है, नोज स्नेजिंग। तो मैं बैठ गया नोज स्नेजिंग करने के लिए, और जो चैलेंजिंग आप लोगों ने दिया है मैं कर रही हूँ। अगर ये वीडियो अच्छे लगे तो क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है फ्रेंड दोस्तों के साथ। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। क्या क्या रिक्वेस्टेड देते हैं आप लोग। ब्राइडल नोज रिंग भी इधर नहीं मिला तो मैं ईयर रिंग ही पहन लिया। तो कैसा लग रहा है बताना। तो आप लोगों ने बोला है कि ओरिजिनल वॉइस ही चाहिए, कोई भी एडिटिंग नहीं चाहिए। तो मैं ओरिजिनल वॉइस के साथ ही कर रही हूँ। अभी तक तो नहीं आया है स्नीजिंग। तो एक ही आया है। दो आया। थ्री। क्या क्या पनिशमेंट देते हैं आप लोग। क्या क्या चैलेंजिंग गेम देते हैं आप लोगों के लिए करती हूँ। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो क्या करना है, फ्रेंड दोस्तों के साथ शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। आप लोगों के लिए मैं क्या क्या कर रही हूँ। तो दूसरे साइड में कर रही हूँ अभी। आप लोगों ने बोला है कि अपनी खुद की वॉइस दीजिए। फोर हो गया, 5 हो गया। माय गॉड, कितने स्नीजिंग। आँख से पानी, नोज से पानी, हर जगह आई नोज, हर जगह से पानी निकल के आ गया है। तो ये लास्ट बार मैं कर रही हूँ। तो बस लास्ट टाइम मैं खलास कर रही हूँ। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड दोस्तों के साथ शेयर करना है। और मैंने वॉइस एडिटिंग नहीं करूँगी। आप लोगों ने बोला है कि आपकी ओरिजिनल वॉइस चाहिए, तो मैं मेरा ओरिजिनल वॉइस के साथ ही मैं शेयर करूँगी। तो वीडियो क्या अच्छा लगे, क्या करना है, फ्रेंड दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते जाइए। तो आज के लिए इतना है। न्यू ब्लॉग के साथ फिर से आपके सामने में आती हूँ। बाय बाय एंड टेक केयर।